रात को खेत से आवाज काफी तेज सुनाई देती थी। प्रकृति ने इंसान और जानवर के बीच बैलेंस बनाकर दुनिया का निर्माण किया था, लेकिन इंसान ने अपने लालच में जंगल की कटाई कर डाली। इसकी वजह से जानवर को इंसान को इलाके में दिख जाने लगा है। भोजन की तलाश में जानवर जंगल छोड़कर रेडिशियल एरिया में आने लगे। कई बार वैसे तो ग्रामीण क्षेत्र से जो जंगल के नज़दीक है वहाँ भी इन जानवर को देखा जाता था। मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम में के नज़दीकी ये गांव है। बीते कई दिन से लोग में खौफ का माहौल बनाया था। यह ग्रामीण को रात को सन्नाटे में अजीबो आवाज़ आती थी। कई लोग ने इसे भूत और प्रेत से जोड़ दिया थे। लोग ने घर से बाहर निकलना भी बंद कर दिए, लेकिन आखिरकार कई दिन के बाद इस रात से पर्दा उठ ही गया। मामला नर्मदापुरम की भेलगेड़ी गांव का है। यहाँ कई दिन से लोगों के खेत से सनसनाने की आवाज़ आती थी। एक दो बार लोगों ने वहाँ सांप देखा था, लेकिन आवाज़ काफ़ी तेज आती थी, खासकर रात को सन्नाटे में। ऐसे में लोगों ने इसे भूत मान लिया था। लोग रात को घर से निकलना बंद कर चुके थे, लेकिन रविवार को लोगों का सामना इस भूत से ही हो गया। भूत कोई और नहीं बल्कि 10 फीट का एक विशाल अजगर था। ये अजगर खेत में छिपकर बैठा था, जिसे खेत में काम करने के दौरान महिला ने देखा था। जनवरी के मुताबिक रविवार को गांव में खेत में काम करते हुए एक महिला ने विशाल अजगर के देखा तो ये अजगर मोड़ पर छिपकर बैठा था। महिला उसे देखते ही भाग गई। इसके बाद ग्रामीण को इसकी जानकारी दिया गया। ग्रामीण ने सैनिक रिस्क्यू टीम को बुलाया गया, जिन्होंने आकर 10 फीट अजगर को पकड़ ही लिया। अजगर के पास के जंगल में छोड़ दिया गया। सांप को पकड़ जाने के बाद गांव वाले चैन के सांस लिए। तो आप ऐसे में इस अजगर सांप के बारे में क्या कहना चाहेंगे? आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि हमारा अगला वीडियो आप तक ज़रूर पहुंच सके।